दोस्तों ये किर्लोस्कर का जनरेटर है और ये 250 केवीए का जनरेटर है किर्लोस्कर का। और हमारे पास ये लगा हुआ है। जैसे हम गाड़ी का पूरा ध्यान रखते हैं, कोई भी गाड़ी होती है हमारे पास, उसका तेल पानी ऑयल सब कुछ चेक करते हैं चलाने से पहले। और कई बार हम लापरवाही कर जाते हैं जनरेटर के साथ कि जनरेटर को सेल्फ मारा और स्टार्ट किया और उसके बाद हमने इसको साइलेंट वाले जो भी इसके गेट हैं बंद कर दिए। और कई बार नहीं ध्यान देते कि ये इसको बढ़िया चल रहा है, चलने है। और हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। ये जनरेटर है जो 250 किलोवाट का जनरेटर, और ये चल तो बहुत बढ़िया रहा था, लेकिन थोड़ी सी हमारी लापरवाही से इसका बहुत बड़ा नुकसान हो गया। और अभी हम इसको खुलवाने जा रहे हैं ये जनरेटर को। और चलता भी बहुत बढ़िया था, लेकिन एक बार ये ज़्यादा ओवर हीट हो गया, मतलब ओवरलोड हो गया। और ओवरलोड का ना ध्यान दिया, क्योंकि बंदे चला के अपने काम पे चले जाते हैं, मतलब कोई ना कोई मेंटेनेंस करने चला गया जो कैसे भी। तो इसके पास कोई बंदा नहीं था, और ये ज़्यादा ओवरलोड होने से ना इसके सारे गैस कट वगैरह सब कुछ लीक कर गया। ये देखिए कितना ऑयल इसका बाहर निकल गया है। और अभी हम इसको खोलेंगे और खोलने के बाद पता लगेगा कि इसके अंदर कितना बड़ा नुकसान हुआ। जब हम इसको चला रहे हैं तो चल तो बढ़िया रहा है, लेकिन ये धुआं है जो सफ़ेद धुआं बहुत ज़्यादा मार रहा है। और सफ़ेद धुआं मारने से तो आपको पता ही है कि इसकी क्या हालत हुई होगी और क्या ख़राबी होगी। और ये इसका मॉडल और इंजन नंबर है, जो भी किर्लोस्कर का जो स्टिकर लगता है उसके अंदर पूरा बताया गया है। अभी हम इसको खोलना स्टार्ट कर रहे हैं, और ऊपर से अभी खोलना स्टार्ट करें। यहाँ पे टैपटें लगी हुई हैं, और यहाँ पे पाइप लगती हैं जहाँ से एयर आती है इसके अंदर। और जो इसके साथ धुआं निकलता है जिधर से, वो सारे पार्ट वन बाई वन इसके खोलने शुरू कर दिए हैं। लेकिन अभी हमने पहले ही जहाँ पे टैपटें लगी हैं वहाँ से खोल दिया है, और खोलने के बाद चेक कर रहे हैं कि इसके अंदर कहाँ पे कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है। इसका जो टर्बो है, टर्बो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि टर्बो ही जनरेटर की ताकत बढ़ाता है जब ये चलता है। तो अभी हमने ऊपर से जब खोला तो ये देखिए इसकी हालत बिल्कुल, मतलब कि इसके जितने ये पिस्टन की हालत देखिए क्या होगी है। जब ये ओवरलोड चला तो उसके बाद ये तकरीबन सारा ही खुलेगा। अभी हो सकता है ये पिस्टन और स्लीव वगैरह सारे ही चेंज करने पड़ेंगे। अभी हमने ऊपर के पार्ट जितने भी थे सब खोल दिए, और ये एग्जॉस्ट और डीजल के जो भी पार्ट थे, फिल्टर और इसका ऑयल भी निकाल दिया है। और अभी हम इसको नीचे से और खोलेंगे, नीचे का ढक्कन भी इसका खोल लेंगे। और खोलने के बाद जो भी कनेक्टिंग रॉड है, ये सारे पार्ट इसके अभी खुलेंगे। ये देखिए ये प्लंजर वाले सारा हेड सब खुल गया है, बाहर निकल गया है। ये यहाँ से धुआं बाहर निकलता है, वो वाला पार्ट भी, एग्जॉस्ट वाला। तो सभी पार्ट इसके वन बाई वन खोल रहे हैं, और नीचे का ये टापा भी खोल दिया है। और नीचे से अभी हम इसकी कनेक्टिंग रॉड है जो, उनको खोलने के बाद सिस्टम बाहर निकालेंगे, और सिस्टम से पता लगेगा कि कितना का बचाव हुआ है, जहाँ सारा ही इंजन का काम है जो मतलब प्रॉपर तौर से दोबारा से होगा इसका। देखने को अंदर से कई पार्ट अभी नए लग रहे हैं, क्योंकि देखने को तो नए ही होते हैं। इसके अंदर जो बुश वगैरह लगे होते हैं वो सारे डैमेज हो जाते हैं। तो अभी हम इसका सिस्टम भी जाम हो चुके हैं, तो इनको थोड़ा रेगमार लगा के साफ़ करके आगे पीछे करके खोलने की कोशिश है कर रहे हैं अभी। तो इसके बाद अभी हम इसके सिस्टम बाहर निकालेंगे। नीचे का जो टापा था ढक्कन, वो हमने नीचे कर दिया है। और यहाँ पे ये कनेक्टिंग रॉड लगी है इसके साथ, जिसके साथ आगे जाके जो सिस्टम है हमारा इसके साथ असेंबल होता है, तो उसको निकालेंगे बाहर। तो ये हमने सिस्टम बाहर निकाल दिए हैं, और साथ में कनेक्टिंग रॉड भी निकाल दी है। और अगर हम सिस्टम की हालत देखें तो हालत बहुत ही ज़्यादा खस्ती हो गई है, क्योंकि एक तरह का सीज जैसा हो गया है चलते चलते। और बाकी बचे पिस्टन भी बाहर निकाल रहे हैं। 6 पिस्टन हैं इसके अंदर लगे हुए। ये सारा काम लापरवाही से हुआ है। तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई थी आपके लिए कि जनरेटर का आप पूरा ध्यान रखें, क्योंकि अभी गर्मियाँ आ चुकी हैं। गर्मियों में जनरेटर की सख्त ज़रूरत पड़ती है। और रेडिएटर भी इसका बाहर निकाल दिया। तो अभी इसका ओवरहाल होगा, जैसे जैसे इसका सारे इंजन का काम होगा तो वैसे वैसे मैं आपको दिखाता रहूँगा। वैसे तो हर रोज़ आते ही पहले इसका
तेल वगैरह चेक करने के बाद एक बार स्टार्ट ज़रूर करें, ताकि किसी प्रकार की कोई लीकेज हो रही हो तो या अनचाही आवाज़ आ रही हो तो उसके ऊपर पहले से ही गौर किया जा सके कि कोई प्रॉब्लम ना आए। तो टाइम टू टाइम इसकी सर्विस होती रहे। तो ये ज़रूरी है कि कितने घंटे चल गया है और कितने घंटे के बाद इसकी सर्विस होने वाली है, तो उसका पूरा ध्यान रखा जाए। और देखिए रेडिएटर भी हमारा बिल्कुल अंदर से क्या हालत हो चुकी है। ये पार्ट है इसके जो अभी हमने खोल के बाहर निकाल लिए हैं। तो ये कनेक्टिंग रॉड, पिस्टन, और जो पिस्टन है उसकी हालत तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तो ये सारे नए डलेंगे। दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।